बहुत सारे एग्जॉस्ट की जो कंपनियां आती हैं मस्टैंग के लिए तो आपको ना इजीली बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी। मैं शिवर कर रहा हूँ शायद, मैं बहुत खुश हूँ। गाइज वेलकम बैक टू माई चैनल आरडी व्लॉग्स। तो गाइज यार अंधेरे के टाइम में व्लॉग बन रहा है। एक्चुअली क्या सीन है कि मैं काम पे था और काम पे मुझे ना नोटिफिकेशन आती है कि फ्रॉम Amazon दैट सम ऑफ द पार्सल हैज बीन डिलीवर्ड आउटसाइड माई हाउस। एंड मुझे मेरी दीदी की कॉल आती है कि भाई कोई पार्सल आया हुआ है। तो मैं बस अभी वही लेने जा रहा हूँ और मुझे पता है कि उसमें क्या है। एक्चुअली उसमें ना अपनी गाड़ी के लिए एग्जॉस्ट आया हुआ है और मैं आपको ना अपनी जो खुशी है वो बयान नहीं कर सकता यार। तो अभी मैं बहुत खुश हूँ। आई एम जस्ट गोइंग टूवर्ड्स माई अदर हाउस, नॉट माई हाउस, मेरी दीदी जहाँ पे रहती है वहाँ पे जा रहा हूँ और वो एग्जॉस्ट देखने के लिए मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। और मैंने ये चीज़ भी देखी कि यार वो जो एग्जॉस्ट इंस्टॉल करने का प्रोसेस है that is really simple और probably I'm gonna install it by myself at my work, maybe अगर तो possible होता देखूंगा पहले मैं कैसा सिस्टम है क्या नहीं है। वो कुछ 3 या 4 बोल्ट्स हैं, सिर्फ बोल्ट ऑन सिस्टम है। फर्स्ट लेट मी चेक दैट एग्जॉस्ट। मैं सच्ची में बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ अपने एग्जॉस्ट को देखने के लिए। तो चलते हैं। बाकी ना यार एक काम के थोड़े से कपड़े लाया था मैं धोने के लिए, मैं दीदी के घर पे आके धो जाता हूँ और चलते हैं धोते हैं। तो साथ में आपको एग्जॉस्ट दिखाते हैं, खुद भी देखते हैं और आपको भी दिखाते हैं। चलो गाइस, जैसे कि आप देख सकते हो एग्जॉस्ट आ चुका है और ये जो कंपनी है ये है MBRT। बहुत सारे एग्जॉस्ट की जो कंपनियां आती हैं मस्टैंग के लिए तो आपको ना इजीली बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी। बट MBRT इसलिए मैंने मंगाया क्योंकि एक की जो आवाज़ है बहुत बड़ी है और साथ में इसके अलावा एक बोरला का आता है। अनबॉक्सिंग करते हैं देन आपको दिखाते हैं। तो गाइस look at this, थोड़ा सा रस्टेड नहीं ऑयल है। fuck man, look at this pipe, these are the S pipe, then you got this Y pipe and then we have these 2 little muffler. We got this muffler and then we got this tip probably. Fuck man. Oh. Look at this tip man, look at this tip. Oh, this is so heavy, it's so heavy. Look at this MBRP tip. Fuck. Nice quality. TIG और MIG welding. सो मेरा जो है एग्जॉस्ट मस्टैंग में वो ड्यूल टिप है। सो उसमें 2 पीछे से वो आते हैं, बाकी हमें क्लैंप मिलते हैं। सो क्लैंप माइट बी, ये तो हमारा वो लग जाएगा, एक वाई पाइप लगेगा, उसके साथ हमारा जो है एक जो हमारा कंपनी स्टॉक जो वो वाला क्लैंप लगेगा। उसके बाद यहाँ पे 2 लगेंगे, 2 यहाँ पे लगेंगे, ये अटैच होगा, 2 लगेंगे हमारे इस पे, तो 4 क्लैंप, देन ये वाला डायरेक्ट फिट हो जाएगा। यार लिटरली आई एम सो मच हैप्पी टुडे। मैं शिवर कर रहा हूँ शायद, मैं बहुत खुश हूँ, बयान नहीं कर सकता। Look at this. I'm going to install it today, not today, tomorrow by myself at my work probably, क्योंकि बहुत simple है। I don't have to weld or I don't have to cut anything, so I'm going to install it by myself. इस मैंने जो है एग्जॉस्ट फिट कर लिया है बैक साइड पे, और ना जैसे कि आप देख सकते हो विंडशील्ड पे ना पानी, ये पानी नहीं है, स्नो। आज मुझे लगता है स्नो पड़ जाएगी और कल तक जो है मुझे लग रहा है कि स्नो कुछ ज़्यादा ना हो जाए। और एक और चीज़ मैं आपको बताता हूँ कि जो मस्टैंग्स है ना, these are the worst thing
वर्स्ट कार लाइक रेपुटेशन इसका ऐसा बना हुआ है कि यार ये वर्स्ट कार में आता है कि स्नो में स्लिप मारने के वर्स्ट उसमें आता है इस केस में। बाकी मुझे लाइक पहली बार ही होगा, लेट्स सी कैसा परफॉर्म करता है इसमें। वैसे स्नो और रेन का वो ऑप्शन है बट स्टिल। तो गुड मॉर्निंग गाइस, ये है नेक्स्ट डे और मैं अभी जा रहा हूँ काम पे। तो काम पे जा रहा हूँ, एग्जॉस्ट पीछे पड़ा हुआ है। लेट्स सी आज इंस्टॉल होता है या नहीं होता, मैं तो पूरा ट्राई करूँगा, चाहे मुझे 6 बज जाए 7 बज जाए वहाँ पे। आई विल ट्राई माय बेस्ट कि आज मेरा एग्जॉस्ट जो है वो इंस्टॉल हो जाए। तो अभी चलते हैं काम पे, फिर मिलते हैं आपसे, ठीक है चलो। तो गाइस एग्जॉस्ट मैंने उतार दिया नीचे। एग्जॉस्ट वाइप पाइप एंड देन स्टार्ट इंस्टॉलिंग माय न्यू एग्जॉस्ट। चलो करते हैं स्टार्ट। इंस्टॉल करके एक ही बार मैं आपको वीडियो दिखाता हूँ, क्योंकि अभी काम पे हूँ तो ज़्यादा लाउड ज़्यादा आवाज़ नहीं करना, सीधा सीधा इंस्टॉल करता हूँ, फिर मैं आपसे मिलता हूँ, ठीक है चलो। सो गाइस आई हैव इंस्टॉल्ड ऑलमोस्ट सारे पार्ट्स यार। तो गाइस देख सकते हो सब कुछ लगभग इंस्टॉल हो गया है। ये करना है इंस्टॉल, 3 नट फिट करने हैं और टिप लगाने 2, बस वेट नहीं हो रहा। चलो जल्दी जल्दी करते हैं, फिर इस एग्जॉस्ट का भी कुछ करना पड़ेगा, करते हैं इसका भी कुछ। तो चलो। तो गाइस एवरीथिंग इज़ इंस्टॉल्ड, देख सकते हो आगे से लेकर पीछे तक पूरा इंस्टॉल हो चुका है, बस अब टिप लगाना है। आई एम सो मच एक्साइटेड यार, सो मच एक्साइटेड। BRP install this. So guys, moment of the truth. Let me start this. अभी ये नेक्स्ट डे है और मैं अभी काम पे जा रहा हूँ। मैंने सोचा कि यार आपको ना कोल्ड स्टार्ट दिखा देते हैं गाड़ी का, दिखा नहीं देते सुना देते हैं एग्जॉस्ट। और ये देखो सुनना, और बताना कमेंट में ज़रूर कि भाई कैसी लग रही है आवाज़, ज़रूर बताना यार। और इसमें जो टर्बो की नॉइस आ रही है ना, बहुत ज़्यादा सेक्सी लग रहा है जब हम रैप करते हैं, जब कुछ करते हैं। मैं आपको ना एक बार पीछे फ़ोन रख के आगे से रैप करके दिखा दूँगा, ठीक। तो गाइस नंबर प्लेट इंस्टॉल्ड, नाउ लुक एट दिस, फक मैन सही लग रहा है। बट यार अगर ग्रीन कलर की जगह कोई और कलर होता ज़्यादा कैंट लगता, बट चलो दैट्स ऑल्सो गुड। तो अभी काम से मैं एक्चुअली लंच पे आया था, तो चलते भी घर नहीं काम पे चलते हैं, फिर उसके बाद मिलते हैं आपसे।